हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल आयुर्वेदिक टिप्स में आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको खांसी के रोग के लिए एक बहुत ही सरल आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहा हूं। एक ऐसा उपाय जो दोस्तों हमने काफ़ी लंबे समय से अपनाया है और हमेशा से ही रोगी को इससे लाभ पहुंचा है। तो दोस्तों, प्रयोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही में दोस्तों, नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूं, वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, खांसी के होने पर आप हमारे इस आयुर्वेदिक प्रयोग को अपनाकर इस समस्या से, इस रोग से मुक्ति पा सकते हो। दोस्तों, खांसी होने पर काफ़ी तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जो हम भली-भांति जानते ही हैं। दोस्तों, खांसी होने के बाद सीने में हर समय दर्द रहता है, सांस लेने में भी दिक्कत होती है। दोस्तों, काफ़ी लंबे समय से अगर खांसी हो, तो टीबी होने का भी खतरा होता है। तो जैसे कि दोस्तों, सामान्य सा ये रोग काफ़ी बड़ा व भयानक रोग भी बन सकता है, अगर हम इसका सही समय पर इलाज ना करवाएं। तो दोस्तों, इसलिए इस समस्या से, इस रोग से बचने के लिए आज मैं आपको एक बहुत ही सरल आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहा हूं, जिसको अपनाकर आप खांसी के रोग से मुक्ति पा सकते हो। इसे बनाना भी दोस्तों बहुत ही आसान है। तो दोस्तों, इस प्रयोग को बनाने के लिए आपको चाहिए सौंठ 25 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम, बड़ी पिपली 25 ग्राम, यौक्षार यानी कि जौ 5 ग्राम, देसी घी में दोस्तों भुनी हुई हल्दी 20 ग्राम ले लीजिए। तो दोस्तों, आप जितनी मात्रा मैंने बताई है, ये सभी औषधियों को आप इतनी इतनी मात्रा में ले लीजिए, यानी कि दोस्तों कुल मात्रा आप 200 ग्राम ले लीजिए। तो दोस्तों, अब करना क्या है, इन सभी औषधियों को आप एक साथ मिलाकर इनका बारीक चूर्ण बना लें और अच्छी तरह से कूट कर पीस कर चूर्ण बनाकर आप इसे किसी शीशी में भरकर रख लें। तो दोस्तों, इस चूर्ण की आप 5 ग्राम की मात्रा को लेकर इसमें इतना शहद मिला लें कि ये अच्छी तरह से घुल मिल जाए और चाटने लायक बन जाए। तो जो भी रोगी है, आप इस औषधि की 5 ग्राम की मात्रा को अच्छी तरह से शहद के साथ मिलाकर दिन में कम से कम 3 से 4 बार रोगी को चटवाएं। तो दोस्तों, बहुत ही सरल व अचूक आयुर्वेदिक उपाय है। काफ़ी बार हमने इसे आजमाया है। तो आप भी यदि इसका सेवन करते हो, इसे अपनाते हो, तो आपको 100% लाभ होगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।